हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद नरेश में। फ्रेंड्स, इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया था कि जो इंग्लिश की टाइपिंग करेंगे, जो जिनका मीडियम ऑफ टाइपिंग इंग्लिश है, उनके लिए क्या रूल्स रहेंगे। ठीक है, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि जिनका मीडियम ऑफ टाइपिंग टेस्ट हिंदी है, मतलब जो जिनको हिंदी की टाइपिंग करनी है, उनके लिए क्या क्या रूल्स रहेंगे। एक बात मैं आपको पहले बता दूँ, जो बातें मैंने इंग्लिश में बताई हैं, ठीक है, वो बहुत सारी बातें तो सेम रहेंगी, लेकिन थोड़ी बहुत चीज़ें ही, जैसे आपका टाइपिंग स्पीड हो गई, फॉन्ट हो गया, कीबोर्ड लेआउट हो गया, ये सब चीज़ें बस चेंज होने वाला है और बाकी सब रूल इंग्लिश वाले ही रहेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें टाइपिंग स्पीड कितनी मांगी है। तो ये देखिए, पॉइंट नंबर 6 में दे रखा है, हिंदी माध्यम के लिए विकल्प का चयन करने वाले अभ्यर्थियों की न्यूनतम टाइपिंग स्पीड 30 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए, जो 9000 की डिप्रेशन प्रति घंटे के समान है। ठीक है, तो जो हिंदी में टाइपिंग करेंगे, उनको मिनिमम स्पीड कितनी चाहिए, 30 वर्ड पर मिनट की चाहिए। ठीक है, इतनी जो लाएंगे, 30 वर्ड लाएंगे वो, या फिर इससे ज़्यादा वाले ही टाइपिंग में क्वालिफाई होंगे। और की डिप्रेशन के अकॉर्डिंग कितना होगा ये, की डिप्रेशन के अकॉर्डिंग होगा ये 1500 की डिप्रेशन इन 10 मिनट। ठीक है, 10 मिनट की टाइपिंग है आपकी, तो 1500 की डिप्रेशन होनी चाहिए 10 मिनट में। ठीक है, और बाकी सब तो ये आपका सेम 2 मिनट का डेमो होगा, 10 मिनट का ब्रेक होगा, फिर 10 मिनट की आपकी टाइपिंग होगी। तो इस तरीके से टोटल 22 मिनट्स का होगा। अब बात चलते हैं फ़ॉन्ट की बात करें तो देखिए, पॉइंट नंबर 12 में आते हैं, हिंदी के टाइपिंग टेस्ट के लिए फ़ॉन्ट मंगल होगा। ठीक है, इसमें फ़ॉन्ट कौन सा है, मंगल फ़ॉन्ट होगा हिंदी वालों के लिए। ठीक है, और कीबोर्ड लेआउट कौन सा होगा, कीबोर्ड लेआउट होगा आपका रेमिंगटन गेल। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही सब चीज़ें, थोड़ा बहुत स्पीड, फ़ॉन्ट और कीबोर्ड लेआउट चेंज है, और बाकी सब रूल्स जो मैंने आपको इंग्लिश में बताए हैं वही सेम हिंदी में भी होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो चेंज था वो सब मैंने बता दिया है, हिंदी और इंग्लिश में जो चेंज था, और बाकी सब सेम वही रहने वाला है। ठीक है फ्रेंड, थैंक यू।